दोस्तों क्या होगा जब आईफोन को माइक्रोवेव में डालकर गर्म कर दे तो इस एक्सपेरिमेंट को क्या मिस्टर इंडिया ने करने। इन्होंने सबसे पहले आईफोन को लिया और उसे ऑन करके ओवन में रख दिया। जैसे ही ओवन स्टार्ट किया तो आईफोन में कुछ स्पार्क्स होने लगे और धुआं भी निकलने लगा, लेकिन फिर इसे निकाल लिया। लेकिन अभी तक आईफोन ज्यादा डैमेज नहीं हुआ था और स्क्रीन पर ही कुछ क्रैक्स आए थे। फिर इस टेस्ट को दोबारा किया गया, अभी भी इसमें स्पार्क्स निकलने लगे, लेकिन जैसे ही आईफोन को बाहर निकाल कर देखा गया तो यह पूरी तरह से डैमेज हो चुका था और आईफोन की स्क्रीन तो पूरी तरीके से खत्म ही हो चुकी थी। आपको यह एक्सपेरिमेंट कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।